गुजरात में मानसून का एक और राउंड शुरू हो गया है। आज से 5 दिनों तक राज्य में बारिश का अनुमान मौसम विभाग ने जताया है। गुजरात में कुछ दिनों की राहत के बाद मौसम विभाग ने फिर एक बार 5 दिनों तक बारिश का अनुमान लगाया है, जिसके तहत वडोदरा शहर में आज सुबह से ही धुआंधार बारिश दर्ज की गई। अचानक शुरू हुई बारिश से ड्यूटी पर जा रहे लोग रास्ते में ही अटक गए। लोग जगह जगह पेड़ या ब्रिज का सहारा लेकर बारिश से बचते हुए देखने मिले। वडोदरा शहर के कई इलाकों में बारिश के चलते जलभराव हो गया, जिससे वाहन चालकों को वाहन चलाने में दिक्कतों का सामना करना पड़ा।